वुडपेकर जैसा रहने वाला पक्षी यदि आपने कभी देखा हो, आप यह तो जानते ही हैं कि यह पक्षी हर वक्त लकड़ी पर अपनी चोंच मारते रहता है, लेकिन ऐसा क्यों करते हैं? हालांकि इनका ऐसा करना है इनके जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इनके लकड़ी पर चोंच मारने के बहुत से कारण हैं, जैसे कि अपने लिए खाना खोजने के लिए, किसी दूसरे फीमेल वुडपैकर को आकर्षित करने के लिए, या फिर अपने लिए घोंसला बनाने के लिए। यह पक्षी उन्हीं पेड़ों पर अपना घोंसला बनाते हैं जो पूरी तरह से सूख चुका होता है या फिर उसका कुछ हिस्सा अंदर से खोखला होता है। अगर किसी पेड़ पर इस तरह के छोटे छोटे होल्स बना रहे हो तो वह अपने लिए खाने की खोज कर रहा होता है, लेकिन जब यह अपना नेस्ट बना रहे होते हैं तब यह एक ही बड़ा सा हॉल बनाते हैं और बहुत ही तेजी से आवाज भी करते हैं, जिससे दूसरे पक्षी को यह पता चल सके कि अपने लिए नेक्स्ट का निर्माण कर रहा है जिसमें उसमें दूसरा पक्षी नहीं रह सकता है।